कैसे आप लोग, उम्मीद करता हूँ मैं आप लोग अच्छे से होंगे। आज हम लोग फिर से आ चुके हैं एक न्यू वीडियो के साथ, और एक वीडियो आपने देख ही लिया होगा, वो है 27 नंबर पुल के ऊपर। और ये वीडियो बना रहे हैं 28 नंबर पुल के ऊपर। जैसा कि आप लोग पीछे देख रहे हैं मेरा, हम लोग वहाँ पे आ चुके हैं और आपको दिखाते हैं आगे से। तो दोस्तों आप लोग देख रहे हैं जैसा कि पीछे गौर 28 नंबर पुल, और 28 नंबर पुल के मतलब जस्ट साइड में ही मैंने देख रहा है कि ये वाटरफॉल है छोटा मोटा, जो कि आप लोगों को दिखा देते हैं। काफ़ी ज़्यादा देखने में हमको बहुत अजीब सा लगा, बहुत अच्छा लगा, इसी चलते आप लोगों को भी दिखा देते हैं। तो बस चलते हैं, देखते हैं। देख रहे हैं दोस्तों जैसा कि यहाँ पे ये ऊपर की ओर से आ रहा है, और आप लोग जैसा कि देख रहे हैं ये पता भी नहीं चल रहा है कौन के ओर से किधर से आ रहा है। तो ये पत्थर के अंदर से पानी आ रहा है। तो ऊपर आप लोगों को भी दिखा देंगे, तो वीडियो में एंड तक आप बने रहिएगा। आप लोगों को मैंने ये लोकेशन दिखाया इस जगह को, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ये आपको वीडियो कैसा लगा, और हमारे वीडियो कैसा लगा। और ये देखें जैसा कि